यार सावल इधर आता ही हरकत ना करा यार। नहीं वो कोई नहीं कोई पहला मुंडा ही साइकिल तंग थी वैसे ना कर ए जी सितारे यकीन ना करे सो कसम चाह के ते जेले कंध नाल रख के टी टी थी कंध पड़दे फटन लग गए। मैं नल की तो बिया कहना करे बंद तरह निकल यार सारे इन टाइम इकट्ठे थे बैठे हैं बालो आया बैठे तो सारे बालो दिना इंग्लिश सुनते बैठन बालो इंग्लिश सारे को सुना चस चवा दे जरा टाइम पै थे ए चंगा गुजर वने इंग्लिश सुन दे इंग्लिश सुना ए परला बता नहीं ठई वो क्लास लेवनी है उदे बले करेंदा बैठा बैठे ना भाई एक क्लास लेवनी है थोड़ा जो क्या होती है किताब दी रेसल करने की थी बता रेसल करने की थी बता ओके किताब में घर छाटा अच्छा जरी थोड़ी बहु आंदी इको सिखाई वना ये न्यू स्टूडेंट को सिखाई वना न्यू स्टैंड एट 4 है भी ना अच्छा एट 4 है ए वो आखना वो जिमे आता है यस बेबी 985 यस बेबी नो 85934 लव यू कमान बेबी नो ए होड़ लारा याद करके ना ए शाम को तक लो सुन याद है। ये क्यों लड़का क्यों घबराता है यार ये क्यों घबराता है आप इसको समझाओ ना थोड़ा सा मैं क्या समझे और मेरे मुंडे का शिकारता है तो आप भी सीधा कर दो ना ये आपने इंग्लिश इसको आपने सिखानी है मैंने सिखानी है सिखाऊं बेटे जी जी बेटे को सिखा दो यार मेरे बेटा बहुत सुंदर लड़का है सुंदर लड़का है आई लव यू प्लस बेटा तो कामयाब ठीक है अब ऐसे कामयाब था मैं आधा टप टप मेरा साथ रहना पे कैसे दा धावण गया उथे एक शैतानी याद आ गई हाय ओ मरे लैट्रिन हर गल याद करा दे धा तो जो खड़ा दिमाग ठड्डा सीना खड़ा ना वाला याद आ गई शैतानी हां केड़ी केड़ी हैं शैतानी तक थोड़ी देर तक रसना कंगी दी थी आवा अच्छा बोला तू मेरे साथ दे आज बात सारे जले लो सुनियो ओके कर आज दे बात बेला मुंडा ही साइकिल तंग थी वैसे ना कर ए जी सितारे ओदे सिर ना सो ओदे सिर डन कर ठीक है मैं कंगी दी थी आवा आ पिया और कंगी देख के तो तो बाद अपना ए भी चाह के दसे MP3 तो जुल के ही दे नाल प्रैंक करने ते जुल के पहले अवैस भाई को दसने अवैस भाई मैं आ गया जनाब कंगी देख के तो हुन करने प्रैंक ठीक है रीति तो नजर तो नहीं कंगी रीति धाता है धाता ही हां लेकिन वाल वडे वडे ना इडियारे थी वनन सेटिंग करवावणी है ए चेक करना पै हाँ ये तो वो जेड़ा शहजादे चाचे ने प्रैंक कीता है ਇਹ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਅਸਾਂ ਪ੍ਰੈਂਕ ਕਰਦੇ ਪਏ तू बस केड़ा ਕਿਵੇਂ प्रैंक ਕਰਦੇ कर ਪਏ तू केड़ा प्रैंक करने वाला भाई ਯਾਰ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਇਵੇਂ ਚਾਸਨੀਆਂ ਦੀ ਜਦ ਤੱਕ ਬੰਦਾ ਕਹੀਂ ਕੋ ਤੰਗ ਨਾ ਕਰੇ हां ਠੀਕ ਹੈ हां ਤੇ ਇਹ ਪ੍ਰੈਂਕ ਕਿਵੇਂ ਥੇ ਸੀ ਆਇਆ ਮੰਦਰ ਦੀ ਕੜੀ ਨੇ यार कंदा पड़ता जो पास हो जो बंदा ही ना ਬਸ करता ਅੱਜ ਵਾਲੇ ਇਹੋ ਕੰਮ ਥੇਵਣਾ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ मेरे यो कटी टीन मेरे कन्ना दे विच ਇਹ ਟੀਂਟੀ ਵੱਜਦੀ ਖੜੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕੰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਰੱਖ ਬੈਠਾ ਵਜਿਆ ਮੈਂ ਤੇ ਸੀਟੀ ਵੱਜੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਹ ਤਾਂ ਪ੍ਰੈਂਕ ਥੇਵਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਹੁਣ ਇਹ ਪ੍ਰੈਂਕ ਥੇਵਣੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਐਸਤਾ ਐਸਤਾ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰੋਂ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨੇ ਹੈ ਇਹ ਵੇਲਾ ਵਜਣਾ ਰਿਜ਼ਵਾਨ ਤੱਕ ਉਮਰ ਤੱਕ ਸ਼ਹਜ਼ਾਦ ਭਾਈ ਤੱਕ ਚਾਚੂ ਤੱਕ ਹੀ ਵਜਣਾ चाचू नाल ना करे दे ਯਾਰ ਚਾਚੂ ਨਾਲ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ अच्छा ਹਾਂ चल अल्लाह वाले के बाद ਜਿਹੜੇ ਇਵੇਂ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਚਾਚੂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮਹਿਫਿਲ ਬੈਠਾ ਸੀ ਸ਼ੁਗਰ ਮੇਲਾ ਲੱਗਾ ਪਿਆ था ਸੀ ई में उन्हें तंग नहीं करना हां ਉਹ ਟਾਈਮ ਲੈ ਸੋ ओके ਚੱਲ ਆ ਜੁਲੂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਜੁਲੂ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸਾਈਡ ਤੇ ਬੈਠੇ ਥੇ ਭਾਵੇਂ ਜੋ 20 ਵਾਰੀ ਬੈਠੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੈ जेड़ा बैठे टी टी कीती ਟੇ ਕਰਨੀ ਆ ਚੱਲ ਹਾਂ ਲਸਦ ਕਿਵੇਂ ਚਾਸਾ ਹੀ ਹੈ मैं नल की तो बिया कहना करे बंद तरह निकल ਨਾ ਨਾ ਅੱਜ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਥੇ ਸੀ ਅੱਜ ਤਾਂ ਕहीं ये ਬੁਰੀ पूछना ਆਦਤ ही ये पूछना सारे को आके की खोस पोस लई करो पीछे से कीता ਉਹਨਾਂ ਚੇਤਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ उस्ताद जी यकीन ना करे सो कसम चाह के ते जेले कंध नाल रख के टी टी थी कंध पड़दे फटन लग गए सुनते पता नहीं समझ नहीं बंदा आधा क्या खड़ा अगला ਅੱਛਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਥਈਏ ਨੈਕਸਟ ਸ਼ਿਕਾਰ हाय ਨੈਕਸਟ ਸ਼ਿਕਾਰ ਉਹ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਹਾਈ ਤਾਂ ਨਵਾਂ ਸ਼ਿਕਾਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ तू सही में करो अधीले ना करो ਓਕੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਦੱਸ दिला किथे वो अंदर कपड़े इस्त्री के खड़े अपने आ पहले को दे करेंदा कि किवें खड़े हो ਆ ਜਾ सिचुएशन बना के ਪਹਿਲੇ ਹੁਣ ਦੱਸ ਦੇਖ ਕੇ ਪਾਣੀ ਤੇ ਕੋ ਪਹਿਲੇ ਤਰਹ ਲੱਗ ਗਏ यार खुदा दा ना ਤੇ ਪਾਣੀ ਛੋੜ ਜੁਲੂ ਪਹਿਲੇ की मारता दे ਉਤਰੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਬੰਦਾ ਬਾਹਰੋਂ ਨਿਕਲ ਆਵੇ ना कर ਓਏ ਉਤਰੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਬੰਦਾ ਬਾਹਰੋਂ ਨਿਕਲਾ ਸੀ ਜੁਲੂ ਜਲਦੀ ਪੇ ਜਲਦੀ ਚੱਕ ਚੋ ਚਲ ਆ ਬਾਜਾ गो गो कैमरा लुका ਕੈਮਰਾ ਲੁੱਕਾ पकड़ खड़ी पकड़ बस हां
ये पक्का हो लगे हैं हैं ये वीडियो तक आ रहा है कनल लवाए वे पक्का ए ना तंग करो यार क्या मसला कपड़ा इस्त्री करने का तू कपड़े इस्त्री कर जेड़ा वीडियो तो मैं ये विंडो है ना आइयो विंडो ए इथा वेल्ड करावनी जात जग तो नहीं डब्बा आइयो पुराना है पिछला ए वेल्ड करावनी है ना इहा यार तू काम किधर यार क्या मसला है पता है तुमको तुम ही इसी कहानी भाई यार ऐसा जग रे खड़ा हो गया जग 12 रुपए ए चार्जर कहना चार्जर यार मोबाइल चार्जिंग सर आ चल सही ओए बच्चे हो यार यार वैसे कोई मजाक ही है यार खुदा दा नाम है पता कम है आखिर हाथ रे साड़ खड़ा कपड़े इस्त्री करे चाचे दे कपड़े नहीं साड़ कड़ा ਹੁਣ ਤੱਕ ਵਾਰ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਅਸਾਂ ਖੇਦਰ ਕੇ ਪਸੀਨਾ ਪਸੀਨ ਥੇ ਖੜੇ ਇਹਦੇ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਤੋਂ ਪਸੀਨਾ ਨਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਬਲੈਕ ਹਨ ਤੇ ਤਾਂ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਜੁਲਦੇ ਪਏ ਸ਼ਹਿਰ ਠੀਕ ਹੈ ਭਾਈ ਬੈਠਾ ਸੀ ਫਰੰਟ ਸੀਟ ਤੇ ਗੱਡੀ ਤੂੰ ਚਲਾਉਣੀ ओके ठीक है कैमरा सतगुरु सन Okay. तेरे आप नहीं ते शैतानी ओके डन अवैस भाई ड्राइवर ठीक तरीके करा ओके ओके उस्ताद ठीक है कोई मसला मसाइल ना थी वे जी उमर भाई सर नाल आज जुलते पहन लेकिन उमर भाई को पीछे भी ले से ड्राइवर या अवैस भाई को देवनी है भाई जन वापसी तो मैं को चाहिए सो घर ओके भैया ओके ठीक एसी पंजी तक करा है पंजी तक करा क्योंकि गर्मी भाई इधर आ गया सा सारे बंदे ना ता पसीना आया बते सारे को क्या था वे की टीटी थैंक क्या कीते कोई पता को हार आना था बे क्या था टीटी की है हार हार आना नहीं कोई चीज काम नहीं वे तो वजह ही वे ना नहीं नहीं कोई चीज है ही का ना अच्छा को दे गड्डी लाग को सीधा दे नवला हरकत ना करा यार नहीं वो कोई नहीं कोई ना यार सावल तेरा हाथ है भाई कैसा खा नहीं तेरा हाथ तेरा आई भाई कैसा खा रहे नहीं तेरा हाथ है ये देखो हाथ खा लिया करके तो पाया ना हाथ खा लिया नहीं अडो पे नजर आ गया तले तले बंदा पे पे ये हावे चोर से आना है ताडल ये तो सही नाल प्रैंक के चाचू नाल सा कि नाल सा नाल प्रैंक कर गया सही ले पुराने ऑलरेडी भाई आपने पता छोड़ दो ठीक है शहजाद भाई इजाजत ओके अल्लाह दी अमान बहुत ठीक है ओके अल्लाह हाफिज ठीक है उमर भाई ओके अल्लाह हाफिज फाड़ो मैं गुलाम अडे मैं गाना पिया ठीक है ओके अल्लाह ठीक है वैस भाई ओके जान मैं को जुल देता हूं बस जज़ाक अल्लाह बाद नहीं सादा पे मैं निकलदा फिर हां ओके के वाल चस नहीं आई ने आज प्रैंक दे मैं आदा चासी जो आई है जो हुन याद करे सन सा को देख सन भी ना तक शहीद ना ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤੇ ਕਹੇ ਅਸਲ ਨਾ ਉਹ ਹੈ ਡੇ ਪ੍ਰੈਂਕ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੰਗਾ ਥੀ ਵਿਆ ਹੁਣ ਇਹ ਰਾਤ ਉਹਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਂ ਪੈਰਾ ਸੱਟਾ ਹੈ ਬਾਈਕ ਪਤਾ ਲੱਗ जेड़े विच रंग बिरंगे लाइटां ना काम वो खराब कर बाइक पता लग गया वैस भाई मैं को जुल देता बस जानू जज़ाक अल्लाह मैं घर निकलदा कल इंशाल्लाह मिलते हैं अल्लाह दे हुक्म नाल चलो ठीक है मैं आज जुलदा मत टेंशन करो